ऑलराइट गाइस, तो आज हम फुल कंपैरिजन करने वाले हैं दो काफ़ी पॉपुलर ब्लूटूथ स्पीकर्स का। तो फर्स्ट स्पीकर है इन्फिनिटी फ्यूज 700 एंड सेकंड स्पीकर है ट्रिबिट मैक्स साउंड प्लस। तो अगर आप इन दोनों स्पीकर्स की अनबॉक्सिंग एंड डिटेल रिव्यू देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में आप चेक कर सकते हैं एंड नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो अगर आप भी एक ब्लूटूथ स्पीकर परचेस करना चाहते हैं ना, आप इन दो स्पीकर्स में कंफ्यूज्ड हैं, तो आप इस वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले इन दोनों की प्राइसिंग हम चेक कर लेते हैं। तो इन्फिनिटी को आप 4999 रुपीज़ में परचेस कर सकते हैं, ट्रिबिट को आप 3999 रुपीज़ में परचेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले इन दोनों स्पीकर्स का फिजिकल ओवरव्यू हम चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे इन्फिनिटी फ्यूज 700 को। तो स्पीकर टोटली प्लास्टिक बिल्ड में आता है एंड स्पीकर के फ्रंट में इन्फिनिटी की ब्रांडिंग है एंड अगर इसकी स्पीकर ग्रिल देखी जाए तो ये फाइबर मटेरियल की बनी हुई है। साथ ही स्पीकर के राइट एंड लेफ्ट पार्ट में दो बेस रेडिएटर अवेलेबल है, जिस वजह से इसका बेस काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। साथ ही राइट एंड लेफ्ट पार्ट में रबराइज्ड मटेरियल यूज़ किया गया है जो काफ़ी सॉफ्ट लगता है छूने में। स्पीकर के ऊपर के पार्ट में अगर हम आते हैं तो यहाँ पे हमें कुछ बटन्स मिल जाते हैं। पहला बटन है पावर का, सेकंड है ब्लूटूथ एंड थर्ड है मल्टी फंक्शनल की, जिससे आप प्ले एंड पॉज कर सकते हैं ट्रैक को, कॉल को रिसीव कर सकते हैं एंड वॉइस असिस्टेंट को भी आप इससे एक्टिवेट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे वॉल्यूम अप एंड डाउन की अवेलेबल है। साथ ही आप इन दोनों की मदद से डीप बेस मोड एंड नॉर्मल मोड में जो है स्विच कर सकते हैं। स्पीकर के पीछे के पार्ट में आईओ कंपार्टमेंट अवेलेबल है एंड यहाँ पे हमें माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिल जाता है इसको चार्ज करने के लिए। एक यूएसबी पोर्ट यहाँ पे अवेलेबल है, तो आप इसको एज अ पावर बैंक भी यूज़ कर सकते हैं एंड यहाँ पे ऑक्स पोर्ट अवेलेबल है। तो हम चेक कर लेते हैं ट्रिबिट मैक्स साउंड प्लस को। तो स्पीकर भी टोटली प्लास्टिक बिल्ड में आता है एंड स्पीकर के फ्रंट में ट्रिबिट की ब्रांडिंग है एंड इसकी जो स्पीकर ग्रिल है ये मेटल की बनी हुई है, जो एक प्लस पॉइंट है इसके लिए। साथ ही स्पीकर के ऊपर भी रबराइज टाइप का मटेरियल यूज़ किया गया है। साथ ही अगर स्पीकर के ऊपर के पार्ट में हम आते हैं तो यहाँ पे हमें कुछ बटन्स मिल जाते हैं। पहला है पावर, सेकंड है ब्लूटूथ बटन एंड थर्ड है मल्टी फंक्शनल की, जिससे आप प्ले एंड पॉज कर सकते हैं ट्रैक को, कॉल को भी रिसीव एंड रिजेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे वॉल्यूम अप एंड डाउन की अवेलेबल है एंड यहाँ पे एक्स बेस की अवेलेबल है। तो अगर आपको एक्स्ट्रा बेस चाहिए तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। स्पीकर के पीछे के पार्ट में मैक्स साउंड प्लस की ब्रांडिंग है एंड यहाँ पे इसका बेस रेडिएटर अवेलेबल है। तो ये स्पीकर दो बेस रेडिएटर के साथ आता है, पहला यहाँ पे है एंड सेकंड फ्रंट में है। यहाँ पे इसका आईओ कंपार्टमेंट अवेलेबल है, इसके अंदर एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट अवेलेबल है इसको चार्ज करने के लिए एंड यहाँ पे एक ऑक्स पोर्ट भी अवेलेबल है। साथ ही अगर दोनों का वेट देखा जाए तो इन्फिनिटी का वेट 703 ग्राम है एंड ट्रिबिट का वेट 821 ग्राम है। तो ट्रिबिट यहाँ पे थोड़ा हैवी है। साथ ही इन्फिनिटी 3 कलर ऑप्शन में अवेलेबल है, रेड, ब्लैक एंड ब्लू एंड ट्रिबिट सिर्फ एक ही कलर ऑप्शन में अवेलेबल है, सिर्फ ब्लैक में। साथ ही अगर दोनों स्पीकर्स के पावर आउटपुट की बात की जाए तो इन्फिनिटी यहाँ पे 20 वॉट पावर आउटपुट के साथ आता है एंड इसमें हमें 10 वॉट के दो स्पीकर्स मिल जाते हैं। ट्रिबिट यहाँ पे 24 वॉट पावर आउटपुट के साथ आता है एंड इसमें हमें 12 वॉट के दो स्पीकर्स मिल जाते हैं। साथ ही अगर दोनों की बैटरी कैपेसिटी की बात की जाए तो इन्फिनिटी यहाँ पे 2600 mAh की बैटरी कैपेसिटी के साथ आता है एंड कंपनी क्लेम करती है कि इसमें आपको 10 आवर तक का जो है प्ले टाइम मिल जाता है एक सिंगल चार्ज पे। बट रियल वर्ल्ड में इसमें आपको 7 से 8 घंटे का प्ले टाइम ईजिली मिल जाएगा अगर आप 70% वॉल्यूम में म्यूज़िक को सुनते हैं। साथ ही ट्रिबिट यहाँ पे 2200 mAh की बैटरी कैपेसिटी के साथ आता है एंड कंपनी क्लेम करती है कि इसमें आपको 20 आवर तक का जो है प्ले टाइम मिल जाता है एक सिंगल चार्ज पे। बट रियल वर्ल्ड में आपको इसमें 14 से 15 घंटे का प्ले टाइम ईजिली मिल जाएगा अगर आप 70% वॉल्यूम में म्यूज़िक को सुनते हैं। तो बैटरी कैपेसिटी इन्फिनिटी की ज़्यादा है, बट अगर बैटरी बैकअप की बात की जाए तो ट्रिबिट यहाँ पे सबसे बेहतर है। साथ ही अगर वाटर प्रूफिंग एंड डस्ट प्रूफिंग की बात की जाए तो दोनों स्पीकर्स यहाँ पे IPX7 की रेटिंग के साथ आते हैं। तो अगर 1 मीटर पानी के अंदर ये दोनों स्पीकर्स 30 मिनट तक भी रहते हैं तो इन दोनों में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। आप इनको शावर, रेन एंड इवन बीच में भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही हमें इन दोनों ही स्पीकर्स में इनबिल्ट माइक्रोफोन का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो आप डायरेक्टली अपने स्पीकर्स में ही कॉल को अटेंड कर सकते हैं। साथ ही इन्फिनिटी में हमें वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो डायरेक्टली आप अपने स्पीकर से अपने फ़ोन के वॉइस असिस्टेंट को एक्टिवेट कर सकते हैं। ट्रिबिट में हमें ये फीचर नहीं मिलता है। कनेक्टिविटी के लिए इन्फिनिटी ब्लूटूथ 5.0 के सपोर्ट के साथ आता है एंड ट्रिबिट ब्लूटूथ 4.2 के सपोर्ट के साथ आता है। तो यहाँ पे इन्फिनिटी थोड़ा बेहतर है। तो अब फटाफट से इन दोनों में सॉन्ग्स प्ले करके हम इनका साउंड आउटपुट चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल प्योर साउंड आउटपुट तो नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आप मेरे माइक के थ्रू एंड उसके बाद अपने गैजेट के स्पीकर के थ्रू सुनने वाले हैं, बट यहाँ पे आपको कुछ आइडिया तो मिल ही जाएगा। Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight.
Normal. Where we started out. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Still waiting for the answers to the universe. Waiting for someone to wake me up. Tell me that this is all just a dream. I'm still waiting for a different sign. Waiting for someone to take me away. Get these thoughts. Deep bass. Normal. Still waiting for the answers to the universe. Waiting for someone to wake me up. Tell me that this is all just a dream. I'm still waiting for a sign. Waiting for someone to take me away. Get these thoughts off my mind. तो अब बात कर लेते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट यानी इन दोनों के साउंड आउटपुट की। तो सबसे पहले बात करेंगे हम बेस की, जिसकी हमारे इंडियन यूज़र्स को ख़ास तौर पे तलाश रहती है। तो बेस दोनों ही स्पीकर्स का काफ़ी अच्छा है, काफ़ी लाउड एंड काफ़ी थम्पी बेस दोनों ही स्पीकर प्रोड्यूस करते हैं। बट अगर बेस के मामले में यहाँ पे मैं विनर चुनूँ तो यहाँ पे मैं इन्फिनिटी को पहले नंबर पे रखने वाला हूँ एंड ट्रिबिट को मैं सेकंड नंबर पे रखने वाला हूँ। साथ ही ट्रिबल्स दोनों के ही अच्छे हैं। अगर वोकल्स की बात की जाए तो वोकल्स हमें दोनों ही स्पीकर्स में क्लियर मिलते हैं। बट अगर यहाँ पे मैं विनर चुनूँ तो यहाँ पे मैं इन्फिनिटी को पहले नंबर पर रखूँगा एंड ट्रिबिट को मैं सेकेंड नंबर पर रखूँगा। साथ ही लाउडनेस के मामले में अगर मैं विनर चुनूँ तो यहाँ पे मैं इन्फिनिटी को पहले नंबर पे रखूँगा एंड ट्रिबिट को सेकंड नंबर पे रखूँगा। ट्रिबिट को सेकंड नंबर पे मैंने रखा है, इसका ये मतलब नहीं है कि लाउड नहीं है, ये भी काफ़ी ज़्यादा लाउड है। बट क्योंकि यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है तो मुझे एक विनर चुनना है, तो यहाँ पे मैं इन्फिनिटी को चुनने वाला हूँ। साथ ही अगर दोनों ही स्पीकर्स के डिस्टॉर्शन की बात की जाए तो 80% वॉल्यूम तक हमें बिल्कुल भी डिस्टॉर्शन इसमें फील नहीं होता है। अगर आप 80% से ऊपर वॉल्यूम को रखते हैं तो आपको इसमें डिस्टॉर्शन फील हो सकता है। इन्फिनिटी का डिस्टॉर्शन मुझे सबसे कम लगा, इसको मैं पहले नंबर पर रखने वाला हूँ। ट्रिबिट को मैं सेकेंड नंबर पर रखने वाला हूँ। तो अब बात आती है कि आपको इनमें से कौन सा स्पीकर परचेस करना चाहिए एंड क्यों करना चाहिए।
तो अगर आप एक पोर्टेबल एंड कॉम्पैक्ट स्पीकर परचेज करना चाहते हैं जिसकी बैटरी लाइफ अल्टीमेट हो, साथ ही जिसका बेस भी काफ़ी अच्छा और इसकी साउंड क्वालिटी भी ज़बरदस्त हो, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे ट्रिबिट को कंसीडर कर सकते हैं। साथ ही अगर बैटरी लाइफ आपके लिए मैटर नहीं करते हैं, आपको एक पोर्टेबल स्पीकर चाहिए जिसका बेस ज़बरदस्त हो, साथ ही जो काफ़ी ज़्यादा लाउड भी हो, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे इन्फिनिटी को कंसीडर कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूँ आपका वीडियो पसंद आया होगा। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके पास एक बेल आइकन होगा उसको भी प्रेस कर दीजिए। उसके बाद इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। तो आप देख रहे थे वाइसो टेकी और मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, पीस।